हेलो फ्रेंड्स, गौरांग फूड प्लाजा में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं सर्दियों का स्पेशल काढ़ा। ऐसा काढ़ा जिसको आप एक से अगर 2 डोज इसका ले लिए तो आपका कितना भी भयानक से भयानक सर्दी जुकाम हो वो तुरंत इससे रिलीफ मिलेगा आपको। बहुत ही आसान है रेसिपी और बहुत ही स्पेशल है ये। जब सीजनल चेंज होता है तो जनरली इंसान को सर्दी जुकाम तो होता ही होता है, सर्दी जुकाम गले में दर्द। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको बहुत ही सिंपल चीज़ चाहिए। एक तो चाहिए क्या, आपको चाहिए ये थोड़ा सा अदरक 1 इंच लगभग कटा हुआ है। 4-5 आप लौंग ले लीजिए, 4-5 आप ले लीजिए काली मिर्च, एक इलायची ले लिए हम लोग, थोड़ा सा जीरा ले लिए 1 चम्मच के आसपास। थोड़ा सा हम लोग क्या ले लिए, सिनेमन पाउडर। सिनेमन पाउडर मतलब दालचीनी, थोड़ा सा हम लोग दालचीनी पाउडर ले लिए। आप इसको गोटा भी ले सकते हैं दालचीनी। और ये 50 ग्राम के आसपास हम लोग गुड़ ले लिए। ठीक है, इसको थोड़ा तोड़ देंगे और ये सब हम लोग मिलाएंगे। और इसमें देखिए इतना ही पानी लिए हैं, ये लगभग इतना छोटा गिलास है। इस छोटे गिलास में हम लोग पूरा फुल भी नहीं लिए हैं, ये एक आदमी के लिए सर्व कर रहा है। ठीक है, तो इतना पानी ले लीजिए और इतना सब ले लीजिए। पहले इसको हम लोग अच्छे से कूट लेंगे, फिर इसको पानी गर्म करेंगे और उसमें मिलाएंगे। ठीक है, तो देखिए अब देखिए इसको हम लोग सब इसमें डाल दिए हैं। अब इसको जस्ट इसको आसान से इसको कूट लेंगे। ठीक है, अच्छे से कूट लेंगे और बहुत ही अच्छा पाउडर इसको बना लेंगे, पेस्ट। फिर इसको मिला देंगे हम लोग काढ़े में। इसको हम लोग अच्छे से कूट लिए हैं पूरा अच्छे से। अब इसको हम लोग डालेंगे, पानी गर्म हो रहा है, पानी को डाल दिए हैं। अब इसको डाल के फिर इसको थोड़ा धो के ले लेते हैं। इसको अच्छे से डाल दिए। अब उसमें डाल देंगे हम लोग, ये हम लोग के पास था गुड़, ये गुड़ डाल देंगे। और ये था जीरा और सिनेमन पाउडर। तो सब इसको हम लोग अच्छे से डाल देते हैं। ठीक है, और 5 से 6 मिनट इसको अच्छे से हम लोग उबाल लेंगे। तो 5 से 6 मिनट इसको मीडियम फ्लेम में इसको उबाल लेंगे अच्छे से, मीडियम हाई फ्लेम में। ठीक है, और अच्छे से उबालने के बाद फिर इसका हम लोग दिखाते हैं आगे क्या होता है। अब देखिए 5 मिनट से ज़्यादा हो गया, लगभग ये 5 मिनट हो गया, उबल रहा है। अब देखिए किस तरह से कलर चेंज हो गया है, कलर भी चेंज हो जाएगा। अब इसको बंद करेंगे गैस को। अब इसको छान लेंगे हम लोग और इसको हम लोग यूज़ करेंगे। ठीक, ये देखिए हम लोग का काढ़ा पूरा रेडी है। ठीक है, ये गिलास में हम लोग बहुत थोड़ा सा कम हो गया है। ठीक है, तो थोड़ा उबालेंगे तो थोड़ा कम हो जाएगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। इसको यूज़ कीजिए और सर्दी से राहत पाइए।